सुन रहे। अच्छा क्या चित्र वाले क्या बोले भाई? हेलो, देखो हमने कल बोला था ना वहाँ जा रहे वाटरफॉल में, वो रहा रोड। अभी वहाँ जाके मिलते हैं आप। आज हम गोप्रो कोई के गोप्रो गोप्रो मस्त गोप्रो है, गोप्रो। ही है यार। हेलो, हम पहुँच गए हैं रोड में। देखो कितनी सनसन आ रही थी मेरे पीछे से। कौन थी? वाओ मेरा लबरल देखो मेरे पूजी जी के लबड़ ने वो यहाँ पे यार वाओ फूल रख रखा है। ओले पर बोल रहे ना बोला ना हमें ना खितिया पूरा कितनी ए मुझे चाहिए मुझे। हेलो ये आपके लिए फूल, इसे सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और कर दिया कमेंट कर देना, ठीक है? धन्यवाद। प्लीज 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 प्लीज। ये आपके लिए मतलब हाँ किसके तरफ से हो यो? वो मोटे बाल वाली की तरफ से। गजब है यार मुझे। हाँ, पानी, ठंडा ठंडा पानी। जब भी आप झरना देखने आओगे, राती फॉल देखने आओगे, सबसे पहले तो ये ये वाला मिलेगा। पानी पी लेना। रसना लेके आना, चीनी वीनी डाल के, बहुत मीठा। ये है राती की स्टार्टिंग घाट, पेड़ा होता है इसके पास। अरे मामा म्यूजिक आलो, मैं म्यूजिक ये लोग मुझे छोड़ के जा रहे हैं भाई। इससे मतलब है ना। तो ब्यूटी क्वींस हाय बोलो। वाह हाय। क्या मस्त है ना। ब्लॉगिंग तो इन्हें करनी चाहिए, कहाँ नहीं कर रही हूँ। अच्छा इतना डेंजर है इसमें। एक इंसान तो ऐसा भी होगा जिसे लग रहा होगा मैं यहाँ से गिर जाऊँ। लाइक कर दूँ पोस्ट। ओह वीडियो चल रहा है क्या? सुन लिया टोला है तो। बाप रे अभी भी ये झाड़ हो रहा है यार, मैं तो खत्म हो गया। हाँ। ये देखो मेरा गांव यहाँ से बिल्कुल टोटली क्लीन गांव अंग्रेजी है, समझे? टोटली अंग्रेजी। पता है मैं टोटली अंग्रेजी बोल लेता हूँ। मैं क्या बताऊँ आप लोगों को, मेरा गांव इतना अच्छा है ना, मन तो कर रहा है यार। कितना प्यारा है गांव सच में। क्या आप लोग मुझे जानते हो? मेरे यूट्यूब का हाय। नाम बोला, हम आपको जानते हैं। मैं जानू तेरे यूट्यूब नाम क्या है? कल्पना लाइव भी। क्या आप लोग मुझे जानते हो? हाँ कौन हूँ मैं? कल्पना लाइव भी। क्या आपने मेरी एक भी वीडियो देखी है? हाँ गाइस सब झूठ बोलते हैं यार मुझसे। ये है राधिका छिउड़े का मुंडा। अब हम इसके ढकने जाके दिखाते हैं सही। वाह ये है राठी वाटरफॉल जो बहुत दूर दूर से लोग देखने के लिए आते हैं। हम भी आ गए। ये हेलो राठी वाटरफॉल अभी देखने आना। कल्पना जी भी आई हैं। रोटी तो पहा और बस पिछले मुड़ता पीछे मर खींचे था। थक गए गाइस, हेल्प मी प्लीज। कोई हेलीकॉप्टर बुला दो, मुझे अपने घर पहुंचना है।
ये था मेरा कैमरामैन, सस्ता कैमरामैन जो 1 भी रुपया नहीं लेता। सो क्यूट कैमरामैन। ये सेकंड कैमरामैन कि वो कट कराना चाहे गंदा लगता। अरे इतने स्मार्ट हो यार, क्या ही गंदा लगेगा। हम राठी वाटरफॉल के बहुत ही करीब हैं। क्या मज़ेदार है यार। अगर ये ब्लॉग देखते हैं, अगर किसको प्यास लग रही होगी तो वो तो सोचते होंगे कि कहाँ से पानी हमारे मुंह में चला जाए। गाइस लोग, मुझे इस पानी के करीब बहुत जल्दी जाना है गाइस लोग। ओ मुझे तो गाड़ी आ रही है। गाइस लोग, तो ये है न्यू हमारी हीरोइन लॉन्च होने वाली है। क्या बेचती है क्या नया सब देखी। हाँ वाव, पानी को भी खाना दीजिए। हाँ रुमाल लगा थोड़ा थोड़ा। हेलो गाइस, यहाँ पे बहुत ही मिलता है। डरे जाना मुझे चेप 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 करे उनकी डर भी लगना। चलो फोटो खींचे हुए हैं। झर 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 बीगी बिल्ली बन गया भाई। ये तो पीछे ना भाई यार, ये क्या है ये तो हमें। एक सच्ची बात बताऊं, ये पानी दूर से ही अच्छा लगता है, अगर इसके सामने जाओगे ना छल लगेगा और कपट भी लगेगा। कपट ये है पानी का। हम अभी इसको क्रॉस करके आए। तुझा दिखा पाऊँ अभी तक कहाँ पर है भाई। अरे मेकअप भेगा भूत हुई है, सब रूस गए। क्या कहे बुझी ना यह है पे गाड़ में जाऊँ ना, ऊपर है उतर ला वो चला। I can't think.